बहुत समय पहले पहाड़ों के बीच बसे एक छोटे से गांव में रघु नाम का एक गरीब किसान रहता था। उसके पास न बड़ा खेत था न ज्यादा जानवर, बस एक भूरा बैल जिसका नाम था मोती। रघु और मोती दोनों एक दूसरे के सच्चे साथी थे। हर सुबह रघु मोती के सिर पर हाथ फेरता और कहता, चल मोती, आज फिर मेहनत का दिन है। मोती अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसे देखता और हाँफते हुए जैसे जवाब देता, हाँ मालिक, चलो। गांव वाले अक्सर हंसते और कहते, अरे रघु, इस बूढ़े बैल को अब तक क्यों रखें, इसे बेच दे, नया ले ले। रघु मुस्कुराकर कहता, दोस्तों को बेचा नहीं जाता, संभाला जाता है। एक साल बारिश नहीं हुई, धरती फट गई, खेत सूख गए। रघु और मोती दोनों के लिए दिन बहुत कठिन हो गए। धैर्य रख मोती, भगवान सब ठीक करेगा। मोती शांत खड़ा रहता, जैसे वो उसकी बात समझ गया हो। 3 महीने बाद एक सुबह आसमान में काले बादल छा गए। तेज हवा चली और अचानक बारिश शुरू हो गई। रघु खुशी से चिल्लाया। दोनों बारिश में भीगते हुए खेत में उतर गए। कीचड़ में फिसलते हुए भी रघु ने हल पकड़ा और मोती ने पूरी ताकत से मिट्टी जोत डाली। कुछ ही हफ्तों में खेत हरा भरा हो गया। जहां पहले सूखी मिट्टी थी, वहां अब फसल लहराने लगी। तभी गांव वाले बोले, अरे रघु का खेत तो सबसे अच्छा निकला, लगता है इस खेत में खजाना छुपा है। एक दिन गांव में एक व्यापारी आया। उसने मोती को देखा और बोला, अरे कितना ताकतवर बैल है, 50 सोने के सिक्के दूंगा, बेच दो। रघु कुछ पल चुप रहा। इतने पैसों से उसकी जिंदगी बदल सकती थी। पर उसने मोती की आंखों में देखा। वो आंखें जैसे कह रही थी, मुझे मत छोड़ना मालिक। तभी दृढ़ स्वर में रघु बोला, साहब, कुछ चीजें कीमती होती हैं पर बिकती नहीं, मोती मेरा साथी है। व्यापारी चला गया, पर रघु के मन में शांति थी। एक रात भयंकर तूफान आया। बिजली चमकी, हवा गरजी और छत पर उड़ गया। मोती खलिहान में बंधा था। रघु दौड़ पड़ा। वो रस्सी खोलने ही वाला था कि एक पेड़ गिर पड़ा। रघु दब गया, पर मोती ने अपने सींगों से पेड़ हटाया और रघु को खींचकर बचा लिया। अगली सुबह गांव वालों ने देखा, मोती घायल था, पर उसने रघु की जान बचाई थी। रघु ने कई हफ्तों तक मोती की सेवा की। धीरे धीरे वो ठीक हुआ, पर अब खेत जोतने लायक नहीं था। अब तू आराम कर दोस्त, अब काम में कर लूंगा। कई साल बीत गए। एक सुबह रघु उठा तो देखा मोती शांत पड़ा है। उसकी सांसें थम चुकी थीं। रघु की आंखों से आंसू बह निकले। वो दुखी था,